गांव में छींकों की प्रतियोगिता हुई। रामू, जो हर चीज में पहला आना चाहता था, बोला, मैं 100 बार छींकूंगा। उसने मिर्च पाउडर खा लिया। छींकों का सिलसिला शुरू हुआ। छी छी छी। भीड़ हंसी से लोटपोट हो गई। इतने में श्यामू ने कहा, मैं बिना मिर्च के छींकूंगा। उसने रामू की तरफ पंखा घुमाया, जिससे मिर्च रामू से उड़कर श्यामू के पास चली गई। अब दोनों छी छी कर रहे थे। जज बोले, दोनों विजेता हैं। इनाम है मिर्ची का डिब्बा। सुनते ही दोनों फिर से छींकों में लग गए। पूरा गांव हंसी में गूंज उठा।